نحمده ونصلي على رسوله الكريم وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يحب المفسدين أيضاً محترم الله تبارك وتعالى إشارة فرماتا ہے کہ اللہ ان لوگوں کو دوست نہیں رکھتا جو فساد پیدا کرتے ہیں اندازہ لگائیے کہ جب اللہ کی طرف سے یہ وارننگ ہے تو پھر کسی مسلمان کا کیا عمل ہو سکتا ہے کہ وہ فساد پیدا کرے فساد پیدا کرتے ہیں دوسرے اور مسلمانوں کو اس میں گرفتار کیا جاتا ہے مسلمانوں کے ساتھ ناانصافی کی جاتی ہے مسلمانوں کو جیلوں میں بند کیا جاتا ہے اور اس حکومت نے تو اور آگے بڑھ کر اقدام کیا کہ عورتوں کو تک جیل خانے میں 3-4 روز تک رکھا اور بچوں سے چھڑایا دودھ پیتے بچوں کو ماں لے کر جیل خانے میں رہی اور مسلمانوں کو اذیت ناک تکالیف دینے کا ایک تسلسل چل رہا ہے اور اس حکومت نے اور کانگریس کی حکومت نے جس کو مسلمانوں نے اپنے اوٹ سے پھر جو ذلت کی زندگی گزار رہی تھی تخت پر بٹھایا انہیں مسلمانوں کے ساتھ ان لوگوں نے غداری کی اور غداری کر رہے ہیں اور مسلمانوں کو ہر مقام پر ذلیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ہم یہ سمجھے تھے کہ گزشتہ حکومت بی جے پی والوں کی تھی اور یہاں کی بھی حکومت سربراہ اس کی گود میں بیٹھے ہوئے تھے جب یہ بلا دفع ہوگی تو ہم سمجھ رہے تھے کہ سویرا ہوگا مگر ایک سویرے کے انتظار میں ہم رہے مگر رات گئی تو اس سے بڑی بھیانک رات آ گئی اللہ تعالی ہماری مدد فرمائے اور اللہ تعالی ہمارے عزم کو قائم رکھے ہم مرنے والے نہیں ہیں سن لیجیے اور سنا دیجیے دنیا کو تو نہ مٹ جائے گا ایران کے مٹ جانے سے نہ شہ میں کو تعلق نہیں پیمانے سے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر ہم کسی حکومت کے مدد سے زندہ نہیں ہیں ہم کسی اور فورس کی وجہ سے زندہ نہیں ہیں اور عزت سے نہیں رہے ہیں یہ صدقہ ہے اللہ کے کرم کا اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کا کہ لکھ تو لیتے ہیں فرشتے میرے سر جرم و خطا میٹ دیتے ہیں مگر دیکھ کے صورت تیری میرے بھائی تم پریشان مت ہو حیران مت ہو سرکار کے زمانے میں مسلم شماری ہوئی تو آ کر کہا گیا کہ 500 مسلمان ہیں مسلمانوں نے نعرہ تکبیر بلند کیا اور نعرہ تکبیر سن کر سرکار نے فرمایا ابھی تم 500 ہو اتنی خوشی کہا یا رسول اللہ ہم 500 ہو گئے ہیں دنیا کی کوئی طاقت ہم کو مٹا نہیں سکتی اندازہ لگا 500 ہیں مسلمان تو یہ ہمت ہے اور ہمارا حال یہ ہے سورج سکا کے بولتے ہیں آپ دنیا میں کتنے ہیں جی 125 کروڑ ہیں اللہ اکبر 125 کروڑ بلکہ اس سے یہ بنیوں کی عادت ہے ڈنڈی مارنے کی ہم رہتے ہیں بہت اور یہ کرتے ہیں کم تو میرے عزیز دوستو جو مدارس دینیہ کو دہشت گردی کے اڈے کہتے ہیں یہ خود دہشت گرد ہیں جو پولیس کہلاتی ہے قانون کی حفاظت کرنے والی وہ خود دہشت گرد ہے نئے نئے انداز سے مسلمانوں کو پریشان کرتی ہے معتصم صاحب کو گرفتار کیا گیا 9 عمر بچے کو اور کہا گیا کہ یہ بہت بڑا سازشی ہے اور یہ ہے اور وہ ہے جب معلوم ہوا کہ وہ سازشی نہیں ہے تو کہا کہ نہیں یہ آج سے 12 برس پہلے اس نے کیا ہے کہا 12 برس تو اس کے بچپن کے ہیں کہا نہیں ان کے بابا کی ہوئیں گے اور کیجیے آپ یعنی کہیں نہ کہیں سے مسلمانوں کو پھانسنا اس بدبخت حکومت کا ایک شعار بنا ہوا ہے اور پولیس کا خصوصاً اور ہمارے ہوم منسٹر صاحب تو ماشاءاللہ ہے
यहाँ जो पुलिस कहती है वही ये भी बोलते तो रहते हैं। ऐसा मालूम होता है इंस्पेक्टर की जबान है, होम मिनिस्टर का मुंह है। जो उधर से कहा जाता है बस वही रिपीट कर देते हैं। असेंबली में, पार्लियामेंट में, जहां बने वहां वही रिपोर्ट हो जाती है। मेरे अजीज दोस्तों, आप हजरात, एक गुजारिश है कि पहले मुसलमान बनो। आप बोलेंगे हम मुसलमान हैं, टोपी पहन लेने से मुसलमान नहीं होते, पैजामा पहन लेने से मुसलमान नहीं होते, अमल से मुसलमान होते हैं। अमल से जिंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। ये खाकी अपनी फितरत में ना नूरी है ना नारी है। तो मेरे अजीज भाइयों, आज हमारे लिए जो परेशानियों का मुजीब है, कहा जाता है मुसलमानों के मदारिस दहशतगर्दी के अड्डे हैं। एक मदरसा तो बताओ जहां दहशतगर्दी का कोई मुजाहरा हुआ है। इससे पहले के वजीर दाखिला अडवाणी साहब ने बहुत ही जोरों शोर से कहा था कि मुख्तलिफ मकामात पर सरहदों में मुस्लिम मदरसे, दीनी मदरसों में दहशतगर्दी के अड्डे हैं। जब अखबार वालों ने पूछा वो कौन से हैं, तो बगला झांकने लगे। एक की भी उन्होंने ना निशानदेही की, न कहीं हमारे भाइयों के पास इतना पैसा है कि दहशतगर्दी करते रहें। मेरे भाई, अल्लाह तबारक व तआला का फज़ल करम शामिल हाल है कि अल्लाह इतनी मुसीबतों के बावजूद मदारिस दीनिया को चला रहा है और बड़ी शान से चला रहा है। पहले तो चंद मदरसे थे, अब तो अल्लाह के फजल से हजारों मदरसे हो गए। कई मकामात पर हम जाते हैं, नए नए मदारिस दीनिया देखते हैं, खुशी होती है। और ये हमारी हमारे जो दुश्मन हैं, हमारे जो मुखालिफ हैं, उनको हमारा दीनदार होना, अच्छे होना पसंद नहीं आता। इसलिए ये एक एक नए नए अंदाज से मुसलमानों को रुसवा करने और बदनाम करने की कोशिश करते हैं। अल्लाह ताला इन लोगों के अजायम को खाक में मिला दे और इन दुश्मनान इस्लाम को भी खाक में मिला दे। मौलाना ने फरमाया कि सब्र करें, सब्र का पैमाना लबरेज हो गया है, ये छलक रहा है। और क्या हम अल्लाह ताला के फल और करम से इतनी ज्यादा तादाद में होने के बावजूद भी सब्र ही कर रहे हैं जबकि मुल्क में अमन और चैन है? अगर ये मुसलमान सब जैसा वो कह रहे हैं दहशतगर्दी पर उतर आए तो हुकूमत एक मिनट नहीं चल सकती। हम सब्र कर रहे हैं। और मौलाना ने जैसे फरमाया, अल्लाह से लो लगाइए, अल्लाह से लो लगाएंगे तो फिर अल्लाह ताला हमारी मदद फरमाएगा। है आज क्यों जलील के कल तक न थी पसंद, गुस्ताखी है फरिश्ता हमारी जनाब में। आज हम जलील क्यों हो गए? अल्लाह को भुला दिया, रसूलुल्लाह की तालीमात को भुला दिया। नतीजा ये हुआ कि अल्लाह ने हमको भुलाए जैसा कर दिया, क्योंकि अल्लाह भूलता नहीं। अल्लाह तो हर वक्त हमारे बाखबर है, मगर ऐसा छोड़ दिया कि जैसा कि गोया हम हैं या नहीं हैं। तो मेरे अजीज भाइयों, आप हजरात से मेरी गुजारिश है कि मुत्तहिद रहिए। और जैसा ये जलसा हो रहा है, मुख्तलिफ मकामात पर जलसे कीजिए और इस तहरीक को आगे बढ़ाइए, ताकि इस तहरीक की बरकत से अल्लाह तबारक तआला इन इस्लाम दुश्मनों के मुंह काले करे और इनको जलील व खार करे। मेरे भाई, अल्लाह तबारक तआला का फज़ल करम मदारिस दीनिया पर ऐसा है कि लाखों मुसलमान ईमान की दौलत से सरफराज हो रहे हैं। एक एक मुसलमान, एक आलिम दीन निकलता है तो एक पूरे महल्ले को, पूरे गांव को अल्लाह वाला बनाने की कोशिश करता है और उसके असरात और समरात हासिल होते हैं। ये लोग चाहते हैं कि ये भी हम लोगों को यही अंदाज से देखना चाहते हैं कि न इनका कोई अमल सही रहे, न इनकी जिंदगी कोई सही रहे। जैसे हमारे हम अमेरिका में भी देखे हैं, मुख्तलिफ मकामात पर भी देखे हैं, जब बस बच्चे जन्म रहे हैं
बल्कि जन ही नहीं रहे हैं, पैदाइश ही नहीं हो रही है। कल ही अखबार में आया था लंदन में, वहां के लोग परेशान हैं कि मुसलमानों को चार चार बच्चे हो रहे हैं, उनको एक बच्चा भी नहीं हो रहा है जी। यहां भी बाद इस्लाम दुश्मनों ने कहा कि मुसलमान बहुत बच्चे जन्म रहे, हम नहीं जन्म रहे, तो हम क्या, हमारा कसूर है, तुम्हारा कसूर है, हम सब मदद कर सकते हैं, ये मदद नहीं कर सकते। आप और कीजिए, बच्चे हमारे पैदा हुए तो उनको जलन, ऑपरेशन कर देना। ये जितने भी गैर मुस्लिम मैटर्निटीज हैं वहां पर आमदन दो बच्चों के बाद ऑपरेशन, पहले ऑपरेशन, उनको ये ख्याल है कि तीन चार ऑपरेशन करें तो फिर बच्चा हो नहीं सकता, इस हाल से कम अज कम कुछ कम तो कर दें। मगर अल्लाह ताला का फजल है, गांव में तो माशाल्लाह अच्छा चल रहा है। अरे भाई, हमारे पास कोई फैक्ट्री है क्या, ले दे के यही फैक्ट्री बाकी है जी, वो भी बंद कर दिया तो फिर करते क्या। अल्लाह का करम है, अल्लाह का फजल है कि खुदावंद ताला ने मुसलमानों को इस मसले में बहुत फारिगुल बाल रखा है, और अल्लाह करे कि और ज्यादा फारिगुल बाली अता हो। लेकिन जरा बच्चे पैदा करना कमाल नहीं, बच्चों की तरबियत करना सबसे बड़ा कमाल है। बच्चों को सिखाइए, नमाज पढ़ना सिखाइए और इबादत करना सिखाइए, अल्लाह और रसूल के आकाम पहुंचाइए, खुदा और रसूल की मोहब्बत उनके दिल में कूट कूट कर भर दीजिए। मगर शर्त यही है कि आप खुद पहले अमल करें। जब तक अगरबत्ती जलती नहीं, खुशबू महकती नहीं, जब तक मेहंदी पिसती नहीं, रंग चढ़ता नहीं, जब तक गोश्त जलता नहीं, मजा आता नहीं, और जब तक मुसलमान खुद अमल करता नहीं, दूसरों को अमल करने वाला बना नहीं सकता। तो मेरे भाइयों से गुजारिश है, आज से सब अहद कर लें, जितने खाली जज्बात से काम नहीं चलता, अमल असल चीज है। आप अल्लाह को राजी कीजिए, अल्लाह आपकी जिंदगी को अजीरन नहीं बनाएगा बल्कि आराम की जिंदगी बनाएगा, सुकून की जिंदगी अता फरमाएगा। और अगर आप अल्लाह को छोड़कर कितने ही जलसे कर लें, अगर अल्लाह की मदद शामिल हाल नहीं तो कोई हमारा मुकद्दर बदलने वाला नहीं। मेरे भाई, अल्लाह तबारक व तआला ने इस जलसे के इनेकाद से बहुत बड़ा काम लिया है। हम इस्तकबालिया के हजरात को और काम करने वाले कारकुनान जमीयत को और इसके जो भी कोशिशें किए हैं उन सबको मुबारकबाद देते हैं। अंदाजा तो लोग ये कह रहे थे कि चंद लोग आएंगे, बाकी मैदान खाली रहेगा, मगर अल्लाह का फजल है, आप लोगों ने उस ख्याल को बातिल कर दिया और बता दिया कि मुसलमान आज भी जिंदा है, उसका दिल जिंदा है और अल्लाह और रसूल की मोहब्बत उसके दिलों में कूट कूट कर भरी हुई है और वो हर चीज को बर्दाश्त कर सकता है, मगर इस्लाम के खिलाफ एक बात को बर्दाश्त नहीं कर सकता। नारा तकबीर, नारा तकबीर। मेरे अजीज भाइयों, बस शर्त यही है कि हम पक्के मुसलमान बन जाएं और इरादा कर लें कि हम अल्लाह के फजल और करम से दीन के हर अमल को अपना अमल बनाएंगे और सरकार के अहकाम पर चलेंगे, और अगर कोई मुसीबतें आएं तो सब्र और इस्तकामत के साथ उसका मुकाबला करेंगे, जोश में आकर, जज्बे में आकर कोई ऐसी हरकत न करेंगे जिससे मुसलमानों को मजीद परेशानियों का मामला दरपेश हो जाए। अल्लाह ताला ने हमको सब्र की तलकीन भी फरमाई है, फसाद से रोका है, जिस कुरान में यहां से वहां तक रहम करम का है, और सरकार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने रहमतुल आलमीन बनाकर भेजा है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतुल आलमीन,
आपको मालूम है कि इसके माना क्या है। आपको नहीं भेजा हमने मगर सिर्फ और सिर्फ रहमत बनाकर भेजा। रहमतुल्लिलआलमीन के गुलाम कभी शरंगेजी नहीं कर सकते, इनको मजबूर किया जाता है शरंगेजी पर। एक वाकया सुनाऊं ताकि हमारे मदरसे के लोग भी आगाह हो जाएं। दो बच्चे जा रहे थे जी गुजरात को। एक स्टेशन पर एक शख्स चढ़ा सादे लिबास में और कहा कि साहब मेरे को कलकत्ता जाना है, मेरा बैग गुम हो गया, आप मुझे कुछ पैसे दीजिए। उन्होंने कहा हम खुद मुसाफिर हैं, कहां से देना। उसने छुपा के एक रिवाल्वर बताया, कहा कि यह बहुत कीमती है, आप 300-400 रुपये दे दिए तो मेरा रास्ता भी कट जाता और ये आपको ये चीज सस्ते में भी मिल जाती। दो में से एक अकलमंद था, दूसरा भोला भाला था। अकलमंद ने कहा खतान मत ले, पर भोले भाले ने कहा 300 में मिल रहा है मियां, ले लिया। जब आगे गाड़ी चली तो एक उसमें से जो अकलमंद था उसने कहा तू अगर ये चीज पानी में नहीं फेंकता, दरिया में नदी में, तो मैं उतर जाता हूं। दोनों में बहस हुई, आखिर अल्लाह का करम हुआ, उसने वो दरिया में फेंक दिया। जब अगले स्टेशन पर पहुंचे तो देखा कि पुलिस का बड़ा जबरदस्त इंतजाम है और इसके कंपार्टमेंट को घेर लिया गया और तलाशी ली गई तो कुछ नहीं, जलील और रुस्वा होकर चले गए। तो मेरे दोस्तों, फकत मुसलमानों के ऊपर इल्जाम है। एक यहां की पुलिस, उड़ीसा की पुलिस और क्या कहें मध्य प्रदेश की पुलिस, बेंगलुरु की पुलिस, गुजरात की पुलिस, एक ही सट्टे बट्टे हैं, ये सब एक ही थैली के सट्टे बट्टे हैं। आप अपने को महफूज रखिए। अब जहां सारी दाढ़ी दिखी पकड़ ले रहे, कुछ भी नहीं मिला तो तू फुला के साथ है, तू ऐसा है, तू वैसा है। अल्लाह अकबर, कितने मुसलमान परेशान हाल जेलों में पड़े हुए हैं, मगर न हुकूमत को ख्याल है, न जालिमों को ख्याल है पुलिस वालों को, और न उनके कर्ता धर्ता होम मिनिस्टर को ख्याल है। ये चाह रहे हैं कि मैं तो ये कहता हूं कि ये चीफ मिनिस्टर पहले के चीफ मिनिस्टरों से गनीमत मालूम होता है, लेकिन ये जो उनके होम मिनिस्टर साहब हैं ये उनको बदनाम कर आइंदा उनको इलेक्शन में आने से रोकने के लिए ये साजिश कर रहे हैं बीजेपी से मिलकर, मैं ये समझता हूं। मेरे अजीज, आप होशियार रहिए। मैं चूंकि यहां का हूं इस वास्ते जरा इधर की बोल रहा हूं, हमारे मेहमान ने खुसूसी जो है जरा